टाइगर से जुड़े 10 रोचक तथ्य। नंबर 1, टाइगर के शरीर पर जो धारियां पाई जाती है वो हमारे फिंगरप्रिंट की तरह अलग अलग होती है। नंबर 2, टाइगर पानी में लगातार 6 किलोमीटर तक तैर सकता है। नंबर 3, टाइगर अधिकतर घने जंगल में ही रहना पसंद करता है। नंबर 4, एक टाइगर का वजन 363 केजी और लंबाई 13 फीट तक हो सकती है। नंबर 5, टाइगर के जबड़े और दांत इतने मजबूत होते हैं कि ये अपने शिकार का गला एक झटके में तोड़ देता है। नंबर 6, इंडिया में टाइगर के शिकार पर प्रतिबंध है, साथ ही इसके शरीर का किसी भी अंग का बिक्री निषेध है। नंबर 7, टाइगर की 9 प्रजातियां थी लेकिन आज सिर्फ 6 प्रजातियां ही जीवित है। नंबर 8, इतने टाइगर जंगलों में नहीं है जितने की लोगों के द्वारा पाले जाते हैं। नंबर 9, जंगल में रहने वाले टाइगर लगभग 10 साल और चिड़ियाघर में रहने वाले टाइगर 20 साल तक जीवित रहते हैं। नंबर 10, एक यंग टाइगर